الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز پچھلے جمعہ کو بھی جیسا کہ عرض کیا تھا شوال سے حج کے مہینے شروع ہو جاتے ہیں شوال ذوالقعدہ اور ذوالحجہ یہ تینوں مہینے حج کے مہینے ہیں قرآن کریم نے فرمایا الحج اشہر معلومہ حج کے تین متعین مہینے ہیں اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر فرمائی تو وہ تین مہینے شوال ذوالقعدہ اور ذوالحجہ ہیں یہ پہلا مہینہ ہے شوال بابرکت مہینہ ہے حج کو جانے والے اس زمانے میں تیاری میں لگے ہوتے ہیں تیاریاں کرتے ہیں حج اسلام کا عظیم الشان رکن ہے جیسا کہ پچھلے جمعہ کو بھی عرض کیا قرآن کریم میں سورہ نساء میں ارشاد فرمایا گیا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا سورہ آل عمران وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا اللہ کے لیے لوگوں پر فرض ہے حج البیت حج اور حج عربی زبان میں دونوں لفظ استعمال ہوتے ہیں حج کے لیے حج بھی کہتے ہیں حجہ بھی کہتے ہیں اور حج بھی کہتے ہیں چنانچہ ذوالحجہ کہتے ہیں اسی وجہ سے کہ ذوالحجہ حج والا مہینہ ہے تو حج البیت بیت اللہ کا حج تو وللہ علی الناس حج البیت اور لوگوں کے لیے اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا حج فرض ہے من استطاع الیہ سبیلا ہر شخص پر نہیں اس شخص پر فرض ہے جو وہاں تک جانے کی طاقت رکھتا ہو قدرت رکھتا ہو مالی اعتبار سے بھی اور جسمانی اعتبار سے بھی مالی اعتبار سے اس کے پاس اتنی قدرت ہو کہ وہ سواری پر آ جا کر آ سکے اور وہاں کے قیام اور طعام کا سب انتظام ضرورت کے مطابق کر سکے اور گھر کے لوگ جو اس کے زیر کفالت افراد ہیں ان کے بھی کھانے پینے کا اتنا سامان چھوڑ کر جا سکے کہ وہ اپنی ضروریات پوری کر لیں جس کے پاس اتنا مال موجود ہو ضروریات زندگی سے فارغ اپنا مکان ہے وہ تو بنیادی ضرورت میں داخل ہے گاڑی ہے وہ بنیادی ضرورت میں داخل ہے ان چیزوں سے فاضل مال اگر کسی کے پاس اتنا ہے کہ وہ اپنا خرچہ آنے جانے کا رہنے سہنے کا اور سواری کا
और अपने पीछे रहने वाले ज़ेर कफ़ालत अफराद का उन दिनों का उठा सके तो उस पर हज फर्ज हो जाता है। और जब एक मरतबा हज फर्ज हो जाए तो फिर वो फर्ज ही रहता है। बाद में अगर आदमी को कुदरत न रही, बाद में वो माल न रहा, हज के जमाने में था, हज का जमाना गुजार दिया, किसी मजबूरी के बगैर रुक गया तो या किसी भी वजह से रुक गया, अब हज फर्ज है उसके लिए, आइंदा करना पड़ेगा, अगले साल करें, अगले साल नहीं कर, नहीं के तो अगले साल करें, उम्र भर में किसी वक्त भी उसको हज करना जरूरी है। इसी वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई कि जिस शख्स का इरादा हो हज का, यानी फर्ज है उसके ऊपर हज, तो वो जल्दी करे, ताखीर ना करे, क्योंकि हो सकता है कि अगले साल उसको हज की कुदरत ना रहे, इतना पैसा ना रहे या ऐसी सेहत ना रहे। और औरत के ऊपर भी यही शर्तें हैं हज को जाने की कि उसके पास इतना पैसा हो कि वो आने जाने का खर्चा उठा सके, और अपने उसका महरम भी कोई साथ हो, महरम अपने खर्चे पर जाए या इसके खर्चे पर जाए। अगर उसके साथ महरम भी है और इतना पैसा भी उसके पास है, इतनी सेहत भी उसके पास है कि वो चल फिर सकती है, तो उस पर भी हज फर्ज है। और जिस पर हज फर्ज हो जाए तो फिर हज ना करे तो उसका बवाल भी बड़ा सख्त। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मन लम यमनाहु हाजतुन ज़ाहिरा औ सुल्तानुन जाइर औ मरदुन हाबित फमात वलम यहुज्जा फलयमुत इंशा यहूदियन व इंशा नसरानियन। जिस शख्स को माली तंगदस्ती ने नहीं रोका हज को जाने से, या सुल्तान जाबिर जालिम बादशाह ने नहीं रोका, जालिम हुकूमत ने नहीं रोका, हुकूमत की तरफ से भी इजाजत है, और किसी भारी मरस ने भी उसको नहीं रोका, सेहत भी ठीक है, ताकत है, जा सकता है, फिर भी वो मर गया इस हालत में कि हज न किया, तो फरमाया कि वो मरे, चाहे यहूदी होकर मरे या नसरानी होकर मरे, अल्लाह को परवाह नहीं है, शुक्र अल्लाह पना में रखे। और कुरान करीम की इस आयत में भी फरमाया गया जो मैंने अभी पढ़ी थी, वलिल्लाहि अला नास हिज्जुल बैती मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह के लिए लोगों पर हज फर्ज है उन लोगों पर जो कुदरत रखते हों वहां तक जाने की, जिसकी तफसील मैंने अर्ज की। वमन कफरा फइन्ना अल्लाह गनीयुन अनिल आलमीन, फरमाया कि अब जो शख्स कुफ्र करेगा, इनकार करेगा, तो अल्लाह ताला तमाम जहानों से गनी है, अल्लाह को इनकी जरूरत नहीं, अल्लाह को इनकी हाजत नहीं, ऐसे लोगों की हाजत नहीं। और कुफ्र करने वाले, कुफ्र करने का मतलब दो हो सकता है, वमन कफरा जिसने कुफ्र किया, फइन्ना अल्लाह गनीयुन अनिल आलमीन, इसके मिसदाक दो हैं, एक वो शख्स भी कफारा के अंदर दाखिल है कि उसने कुफ्र किया, जो इनकार ही करता है तो फर्ज ही नहीं कहता, बाद लोग ऐसे हुआ करते हैं, अपनी अकल लड़ाते हैं अल्लाह के हुक्म के सामने और रसूल के हुक्म के सामने, मैं इतने रुपए हज में फर्ज खर्च करेंगे, गरीबों की मदद कर दो घर बैठे, इतना रुपए 4 लाख रुपए में हज होता या 3 में 2 लाख में, और गरीबों की मदद कर दो, हज फर्ज छोड़ दिया और गरीबों की मदद कर ली, तो ये कोई अकल की बात नहीं है। अगर कोई शख्स हज को फर्ज ही नहीं समझता, काबिर हो जाएगा, क्योंकि कुरान का इनकार है, कुरान ने फर्ज कर दिया, अहादीस मुतवातिरा ने फर्ज कर दिया, इस्लाम का 5वां रुकन उसको करार दिया। जो शख्स ये कहता है कि फर्ज नहीं, वो खुदा का मुकाबला कर रहा है, अल्लाह और उसके रसूल का इनकार कर रहा है, इस बात पर काबिर हो गया। और अगर फर्ज तो मानता है, कहता है कि फर्ज है, लेकिन नहीं करता बेवकूफी की वजह से, सारी शर्तें मौजूद हैं फर्ज होने की, उसके ऊपर फर्ज हो गया लेकिन नहीं करता, कम हिम्मती की वजह से, सुस्ती की वजह से या बेवकूफी की वजह से, तो उसके बारे में फरमाया कि अल्लाह ताला ऐसे शख्स से भी गनी है, ये भी कुफर के मुशाबे है,
काफिर तो नहीं हुआ लेकिन अमल इसने काफिरों वाला किया, जिसकी तस्दीक हदीस ने फरमाई कि ऐसा शख्स चाहे यहूदी होकर मरे चाहे नसरानी होकर मरे अल्लाह को उसकी परवाह नहीं है। इस वास्ते जिन पर हक फर्ज है वो जल्दी करें, जितनी जल्दी मुमकिन हो कोशिश करें पूरी। और ये बात मैंने पहले भी अर्ज की थी, जो शख्स पक्का इरादा अजम कर लेता है हज का, अल्लाह ताला उसे हज से महरूम नहीं छोड़ता। पक्का अजम इरादा कुव्वत इरादी से काम ले, कोशिश भी पूरी करे, जितनी कोशिश की जा सकती है वो पूरी करे और इरादा भी खूब हो, फिर अल्लाह ताला हज से महरूम नहीं करता। इस साल नहीं तो अगले साल करा दे। मैंने पिछले जुमा को अपना वाकया जिक्र किया था कि मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह बार बार हज करके तशरीफ लाते थे, बार बार कई मरतबा हज को गए, उम्रे को गए। वहां के जब हालात सुनते थे तो हमें बड़ी हसरत होती थी, हमारी नौजवानी का जमाना था, नए नए मुदर्रिस हुए थे, ये सन 1963 की बात है। तो हज से आए तो हालात सुन गए थे, तो मैंने वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज की कि आप मेरे लिए भी दुआ कर दीजिए, अल्लाह ताला मुझे भी हज करवा दे। तो मैंने पिछले जुमा को भी अर्ज किया था ये वाकया, फरमाया तुम्हारे लिए नहीं करूंगा, तुम्हारे लिए हज की दुआ नहीं करूंगा। मैं घबरा गया, या अल्लाह, इतना मेहरबान बाप, इतनी शफकत करने वाला बाप, फिर मैं उससे दुआ के लिए कह रहा हूं, दुआ भी दुनिया के लिए नहीं हज के लिए कह रहा हूं, और वो कहते तुम्हारे लिए हज की दुआ नहीं करूंगा। मैं रोने के करीब हो गया तो मैंने कहा क्या बात है, फरमाया तुम्हें हज का शौक नहीं है, हज का शौक नहीं करूंगा, इस बातें दुआ नहीं करूंगा। मैंने कहा मुझे तो बहुत शौक है, मैं तो आपकी बातें सुन सुनकर रात को चुपके चुपके रोता हूं इस तमन्ना में कि अल्लाह ताला हज करवा दे। फरमाया नहीं तुम्हें शौक नहीं है, अगर शौक होता तो कुछ तैयारी करते। मैंने कहा कि मैं क्या तैयारी करता कि पैसे जमा करते कुछ। मैंने कहा मेरी तनख्वाह उस जमाने नया नया मुदर्रिस हुआ था, सस्ते का जमाना था, 1963 की बात है, बिल्कुल 1963। तो 600 या 150 रुपये तनख्वाह थी मेरी, नौजवान था। तो मैंने कहा मेरी इतनी थोड़ी सी तनख्वाह है, इसमें से मैं क्या बचा सकता हूं, कैसे जमा कर सकता हूं। उस जमाने में पानी के जहाज से हज हो जाया करता था 1500 रुपए में, और हवाई जहाज से 3000 में हो जाता था। फरमाया कि क्या तुम हर महीने 1 रुपया भी हज के लिए नहीं बचा सकते अपने तनख्वाह में। मैंने कहा 1 रुपया तो बचा सकता हूं। फरमाया बताओ कितने रुपए बचाए हैं तुमने अब तक। मैंने कहा मैंने नहीं बताया। फरमाया कि जब भी तो मैं कहता हूं कि मैं हज का शौक नहीं, अगर हज का शौक होता तो अपनी तरफ से कोशिश करते, पैसे जमा करना शुरू करते। फिर वाकया सुनाया हमारी सबसे बड़ी बहन का, जिनका इंतकाल हो गया था उस वक्त इंतकाल हो चुका था, 55 में इंतकाल हो गया, सबसे बड़ी बहन थी। फरमाया कि वो उसने तंगदस्ती की जिंदगी गुजारी, बच्चे थे शोहर थे मगर तंदस्ती की जिंदगी गुजारी तुम्हारी बहन ने, ये कराची में इंतकाल हुआ। जब उसका इंतकाल हो गया तो उसके सामान में से एक छोटा सा कपड़े का बटवा निकला, उसमें 3500 रुपए रखे हुए थे और पर्चा पड़ा हुआ था कि ये हज के लिए है। फरमाया कि पता नहीं कितने वर्षों से उस मेरी बेटी ने वो पैसे जमा किए, वर्षों से जमा कर रही होगी। 3500 रुपए उसके बटवे में से निकले, मेरे दिल पे चोट लगी कि उसको कितना शौक था। हालांकि बसावकात फकर फाके की तकी नौबत भी आ जाती थी, उसमें भी उसने हज के लिए पैसे बचाए थे। तो वो मैंने पैसे रख लिए, अगले साल जब मैं हज को गया तो मक्का मुअज्जमा के एक साहब से मैंने दरख्वास्त की कि तुम मेरी बेटी की तरफ से हज कर दो, हज बदल, ये 3500 रुपए हैं। उस जमाने में पैदल, वहां से पैदल करना हज आसान था, और 3500 रुपए में हज उसने कर दिया। फरमाया कि देखो
उसको शौक, तुम्हारी बहन को हज का शौक था, उसने कोशिश अपनी कुदरत के मुताबिक जितनी कर सकती थी कर ली, अल्लाह ने उसको हज करवा दिया, मरने के बाद करवा दिया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी बंदे की कोशिश को रायगा नहीं जाने देते, जब इखलास के साथ अल्लाह के लिए कोशिश करता है। अल्लाह ताला मदद फरमाए, और फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो शख्स हज करता है और वहां बेहयाई की बातें नहीं करता और कोई गुनाह के काम गुनाहों से बचता है, तो हज से फारिग होकर वापस ऐसा आता है जैसा कि माँ के पेट से आज ही पैदा हुआ है, ऐसा गुनाहों से पाक होकर वापस आता है। कुरान करीम ने भी फरमाया अलहज्जु अशहरुम मालूमात फमन फरद फीहिन अलहज्ज फला रफथ वला फुसूक वला जिदाल फिल हज, जो शख्स हज करे तो ना तो बेहयाई की बातें करे और नाफरमानी करे अल्लाह की और ना किसी से झगड़ा करे। हज में मौका होता है झगड़ों का, सफर होता है मशक्कत वाला, मशक्कत वाला सफर होता है, आसान नहीं होता। बगैर मशक्कत के हमने कभी नहीं देखा किसी ने हज किया हो। कोई आदमी चाहे कि मशक्कत के बगैर हज कर ले, आजकल 7-7 लाख रुपए में भी हज करते हैं लोग, लेकिन मेहनत और मशक्कत के बगैर फिर भी नहीं होता, कुछ ना कुछ मशक्कत करनी पड़ती है। अच्छा, जब मेहनत और मशक्कत होती है तो हम सफरों के से मिजाज के खिलाफ बातें भी हो जाती हैं, हम सफर जो साफ होते हैं उनसे मिजाज के खिलाफ बातें भी पेश आ जाती हैं, फिर उनसे आदमी बाद औकात तल्ख कलामी पर उतर आता है, बाद औकात झगड़ा लड़ाई तक की नौबत पहुंच जाती है। तो कुरान ने 3 चीजों को कहा कि ला फला रफसा वला फुसूका वला जिदाल फिल हज, ना बेहयाई की बातें करें, हत्ता के हालत एहराम में अपनी बीवी के साथ भी जिनसी नौयत की बातें और अमल करना ममनू है, नाजायज है। वला फुसूका, और नाफरमानी करे अल्लाह की और झगड़ा भी ना करे। तो हदीस में फरमाया कि जो शख्स इस तरीके से आएगा वो ऐसा पाक होकर आएगा गुनाहों से जैसे कि उसकी मां ने आज ही उसको जना है। इस वास्ते हज बड़ी नेमत है, बड़ी दौलत है, और जिन पर हज फर्ज है वो इसकी जल्दी करे और उसके आदाब का लिहाज रखे। उनके लिए एक दरख्वास्त मेरी यह है, मशवरा भी, कि वो अभी से मुताला शुरू करें। ज्यादातर परेशानी जो वहां लोगों को पेश आती है हज में, इस वजह से पेश आती है कि मसाइल मालूम नहीं होते। हज के मसाइल बिल्कुल नए हैं, जिंदगी भर में एक मरतबा नौबत आती है, और जो बार बार हज करें वो भी साल भर में कभी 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 ना कभी जाते हैं। हमें अभी पिछले साल को अल्लाह ने हमें हज को भेज दिया, मैं 23 साल के बाद पिछले मरतबा हज को गया, तो बहुत सारे मसाइल याद भी नहीं थे, किताब साथ रखनी पड़ी, बार बार किताब देखनी पड़ती थी। तो बल्कि मुझे याद आ गया, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह बड़े दर्जे के इमाम हैं फिका के, हदीस के, और उन्होंने किताब लिखी है हज की। वहां हज को गए हुए थे, पहला शायद हज होगा, तो उनसे कोई तवाफ में कोई गलती हो गई, तो वहां के मकाम में एक लड़का नौजवान था, तो उसने कहा कि मियां अगर तुम मुल्ला अली कारी की किताब पढ़ लेते तो तुमसे ये गलती ना होती। मुल्ला अली कारी ये खुद थे, तो किताब तो लिखी थी, मसला याद नहीं था। तो गलती बड़े बड़े उलमा से हो जाती है, फिर आवाम को लिए तो और भी ज्यादा मुश्किल है। इस वास्ते आवाम को चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हर जबान में हज की किताबें छपी हुई हैं, उर्दू में भी छपी हुई हैं, छोटी भी बड़ी भी मुफसल भी मुख्तसर भी, उनका मुताला अभी से शुरू करें, बहुत गौर से करें, एक एक बात को समझें और निशान लगा दें, जो बात समझ में ना आए किसी मुस्तनद आलिम से उसको समझ लें। अगर मसले मसाइल आदमी समझ लेता है तो बहुत सारी परेशानियों से बच जाता है,
नहीं समझता तो क्या होता, एक अमल है ऐसा जिस जो फर्ज भी नहीं है, वाजिब भी नहीं है, सुन्नत मुअक्कदा भी नहीं है, नफली हज नफली काम है, कोई अमल कर ले तो सवाब है, न करे तो कोई गुनाह नहीं, मगर उसको ये मालूम नहीं कि ये नफली है, उसको जरूरी समझता है, वो समझता है कि हज ही नहीं होगा मेरा अगर मैंने ना किया, वो मरता है मारता है और उस करके छोड़ने की कोशिश करता है, नतीजे ये कि खुद को भी तकलीफ पहुंचती है दूसरों को भी तकलीफ पहुंचाता है। इसी तरीके से मसलन हजरे असवद का बोसा, और अगर बोसा ना दे सके तो हाथ से छूना, ये वाजिबात में से है, लेकिन उसमें यह भी है कि अगर हुजूम ज्यादा हो तो दूरी से बस इशारा करके ऐसे हाथ को चूम ले बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर। लेकिन अगर किसी को मसला मालूम नहीं हो तो वो अपनी जान लड़ा देता है हजरे असवद पे, मर भी जाते हैं लोग, एक दूसरे को मारते भी हैं, हालांकि वो बिल्कुल नाजायज है, इस तरीके से लोगों को धक्के देना तकलीफ पहुंचाना। तो बहुत सारे मसाइल, एक भी ऐसे बहुत सारे मसाइल हैं कि शरीयत ने उसमें आसानियां रखी हैं, लेकिन आदमी को मालूम नहीं होता कि इसमें आसानी है, उसको जरूरी समझता है, हर काम को जरूरी समझता है, नतीजा यह है कि खुद भी तकलीफ उठाता है, दूसरों को भी तकलीफ में डालता है, बाद अवकात जख्मी भी हो जाते हैं लोग और मौत भी वाकई हो जाती है। इस बात से किताब का मुताला भी से शुरू करें। एक बात और अर्ज करूं और वो भी बहुत जरूरी है, ये सब बातें हज फर्ज की कर रहा हूं, जहां तक हज नफली का मामला है इस मामले में भी बहुत बातें गौर तलब है, तवज्जो तलब है। आजकल बाद लोगों का ये शौक होता है, अल्लाह ने उनको पैसे दिए हैं, सेहत भी दी है, तो हर साल हज को चले जाएं। हज बहरहाल अजीम शान इबादत है, लेकिन खूब समझ लीजिए कि इसकी भी कुछ नफली हुई, हज की भी कुछ हुदूद है। हजरत आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज फर्ज होने के बाद सिर्फ एक ही हज फर्ज की अदा किया, नफली हज कभी किया ही नहीं उसके बाद। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज फर्ज अदा किया था। कितने जलीलुल कदर सहाबी हैं, सबसे ज्यादा हदीसें उन्होंने नकल की हैं, सबसे ज्यादा हदीसें अबू हुरैरा ने नकल की हैं, और लगे रहते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, उनका कोई और मशगला ही नहीं था सिवाय इसके कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुने और उनके अमल को देखें और उसकी नकल करें और उसकी आदत डालें। तो हज फर्ज अदा किया था उन्होंने आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, उसके बाद जब तक उनकी वालदा हयात रही नफली हज को नहीं गए। वालदा की देखभाल के लिए कोई और इंतजाम ऐसा नहीं था जिस पर उनको पूरा इत्मीनान हो सकता। इस बात से हज नफली को गए नहीं जब तक मां जिंदा रही। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद काफी अरसे अबू हुरैरा जिंदा रहे हैं, जब तक उनकी वालदा हयात रही हज नफली को नहीं गए। आज बहुत सारे लोग अपने कितने ही फराइज मनसबी को छोड़ छोड़कर, अपने कितने ही जरूरी कामों को छोड़कर, कितने अपने अहले खाना के हकूक को पामाल करके नफली हज को जाने की कोशिश में रहते हैं। ये बातें हुदूद से बढ़ी हुई हैं, हद से बढ़ी हुई हैं। फिर एक बात ये कि आजकल रश इतना ज्यादा हो गया है हज में कि हज फर्ज अदा करने वालों के लिए भी आसान नहीं रहा, खास तौर से जो बेचारे ज़ईफ लोग हैं उनके लिए तो बहुत ही मुश्किल हो गया है, ख़वातीन के लिए भी मुश्किल हो गया है। ऐसे में नफली हज करने वाले अगर ज्यादा जाएंगे तो रश में इजाफा होगा और हज फर्ज अदा करने वालों की मुश्किलात बढ़ेंगे। चुनांचे सऊदी हुकूमत ने भी ये इंतजाम कर रखा है, ऐलान कर रखा है कि खुद सऊदी अरब के रहने वाले लोग भी 5 साल जिनको अभी नहीं हुए दोबारा हज होना आए, 5 साल गुजर गए हो तो फिर आ जाए, कम अज कम 5 साल का वक्फा जरूरी है। हमारे
एक जलील कदर उस्ताद थे, शाम के बहुत बड़े मशहूर आलिम शेख अब्दुल फत्ताह अबू हुद्दा रहमतुल्लाह अलैह, शाम के रहने वाले थे, फिर सऊदी अरब में हिजरत करके तशरीफ ले आए थे और रियाद में बाकी यूनिवर्सिटी में बहुत ऊंचे दर्जे के दर्जे पर वो प्रोफेसर थे, उस्ताद थे, बड़े जबरदस्त आलिम थे। दारुल उलूम भी कई मरतबा तशरीफ लाए और वालिद साहब को अपना उस्ताद कहते थे और हम उनको अपना उस्ताद कहते थे। यहां भी तशरीफ लाए, एक महीना मेरे पास भी क़याम फरमाया, वालिद साहब की जिंदगी में भी तशरीफ लाए। तो मैंने उनसे एक मरतबा अर्ज किया कि हजरत आप तो रियाज में रहते हैं तो आप तो माशाल्लाह हर साल हज करते होंगे। फरमाया कि नहीं, मैं नफली हज को नहीं जाता, रश बहुत बढ़ गया है, हज फर्ज अदा करने वालों को दुश्वारी हो गई, इस बात से मैं हज नफली को नहीं जाता। उस वक्त से मैं भी मशवरा लोगों को यही देता हूं कि हज नफली करने में इतनी ज्यादा उजलत न की जाए। हज तो बजिल तो हर एक को चाहेगा, खास बात यह है हज की और उमरे की। जब तक आदमी ने हज नहीं किया उस वक्त तक इतना ज्यादा शौक नहीं होता, जब एक मरतबा वहां हाजिरी दे दी फिर तो वहां का चस्का ऐसा लगता है कि फिर जो चाहता है कि वहीं पड़ा रहूं और अगर वापिस आ जाए तो हर साल जाऊं, चैन नहीं आता। और ये भी अलामत हज के मकबूल होने की होती है, शौक बढ़ जाता है। लेकिन शौक पर अमल करना दीन नहीं है, अल्लाह के हुक्म पर अमल करना दीन है। तो हज दीन पर अमल के भी कुछ हुदूद हैं, नफली हज की भी हद है। बिलाशुबा बहुत बड़ी सआदत है नफली हज भी, लेकिन उसको भी हुदूद में रखें, फासले बढ़ा दिए। मैं तो अरसे दराज से लोगों को ये मशवरा देता हूं कि भाई हज नफल हत्ता इम्कान न करें, बहुत ही अरसा के बाद चले जाएं एक मरतबा, और वो जो अल्लाह ताला ने आपको पैसे दिए हैं उसको किसी और अच्छे मुफीद कामों में और दीन के कामों में लगाएं, वो भी दीन के काम है, ये भी दीन का काम है। हो सकता है कि आपको उससे ज्यादा सवाब यहां अल्लाह ताला दे दे। 23 साल के बाद मैं पिछले साल इस वजह से खास तौर से गया था, अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले कई बार हज कर चुका हूं, तो पिछले साल इस वजह से गया था कि नए 23 साल में वहां के हालात में काफी तब्दीली हुई, जमरात में काम दूसरे अंदाज का हुआ और मसाम में और दूसरी चीजों में। तो मैंने किताब लिखी है, लिखी वो छपती है रफीक हज के नाम से, तो उसमें हर साल कुछ मसाइल में कमी बेशी मुझे करनी पड़ती है, आगे पीछे करना पड़ता है हालात की तब्दीली की वजह से। तो 23 साल में बड़ी तब्दीलियां हो गई थी, तो मैंने इस बात से खास तौर से इरादा किया कि हज करके आ जाऊं ताकि ताजा तरीन मसाइल वहां के सामने आ जाएं और मैं अपनी किताब में उसको मुताबिक कर सकूं। तो 23 साल के बाद गया था और मैं तो, लेकिन वहां मैंने ये बात अफसोसनाक देखी है, लोगों ने मुझे बताया कि लोग झूठ बोल बोल कर हज को जाते हैं। फार्म पाकिस्तान में भी हरकत होती है, हमारे यहां फार्म होता था, पता नहीं अब भी होता है नहीं, हज को जाने वालों के लिए उनसे पूछा जाता है कि तुमने कितने साल पहले हज किया था, बाद औकात वो नहीं लिख देते, ज्यादा लिख देते, 5 साल से ज्यादा। सऊदी अरब में तो एक काम बहुत हो रहा है, वहां के लोग कर रहे हैं हज, और ज्यादातर वो पाकिस्तानी है, हर खराबी में पाकिस्तानी सबसे आगे है। मदीना तैयबा से सफर, एक साहब के बारे में मुझे बताया कि वो हर साल हज को जाते हैं, हुकूमत के कानून के खिलाफ है, नफली हज को अगर हुकूमत मना कर दे तो जायज नहीं रहता हज करना, मुस्लिम हुकूमत अगर मना कर दे। कुरान करीम ने इस्लामी हुकूमत के अहकाम की इताअत को भी वाजिब किया, तो वहां की हुकूमत ने वहां की मजहबी मसलहतों को देखकर यह पाबंदी लगा रखी है कि 5 साल से पहले दोबारा हज को ना तो जाएं। तो वो क्या करते हैं, जानते हैं कि हमारा उनके पास रिकॉर्ड है तो हज को नहीं, अंदर एहराम है, एहराम के ऊपर जुब्बा पहन लेते हैं और जुब्बा पहनकर हज मक्का मौजमा में दाखिल हो जाते हैं हरम में,
हालांकि हालत एहराम में जुब्बा पहनना हराम है, सिला हुआ कपड़ा पहनना हराम है, हराम का इर्तिकाब करके और झूठ बोल बोल कर हज नफली को जाते हैं, बताइए क्या जन्नत कमाई या क्या कमाया वहां जाकर? झूठ भी बोला, मक्का मुअज्जमा में जाकर झूठ बोला, खिलाफ वर्दी की और एहराम की खिलाफ वर्दी की, हराम का इर्तिकाब किया, इतने हरामों का इर्तिकाब करके नफली हज किया, अपने नजदीक समझते कि हमने बड़ा सवाब का काम किया। अल्लाह पनाह में रखे इस फजल की जहालतों से। तो भाई हमारा मशवरा तो ये होता है कि नफली हज में जरा एतदाल से काम लिया जाए। अल्लाह ताला हम सबको एतदाल पर और शरी हुदूद में रहने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।